ପିଲାମାନେ ଆଜି ଟିକେ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା କ'ଣ ନା ତମର ଚାପ୍ଟର ଏସି ଉପରେ ହେଲା। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ମୋଷ୍ଟଲି ତମର ବୁଲିବ କାହା ଆରାଉଣ୍ଡରେ ନା କ'ଣ ଆଭରେଜ କରେଣ୍ଟ, ଆର୍ଏମ୍ଏସ୍ କରେଣ୍ଟ କ'ଣ, ଆର୍ଏମ୍ଏସ୍ କରେଣ୍ଟର କାମ କ'ଣ, ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ବିଷୟରେ ଟିକେ ଖାଲି ବୁଲିବା। ଦେଖ ତମେ ଜାଣିଥିବ ଯେ ଏସି କରେଣ୍ଟଟା କ'ଣ, ତଥାପି ଟିକେ ମନେ ପକାଇ ଦେଉଛି କାରଣ ଚାପ୍ଟରଟା ଆରମ୍ଭ କରିବା ମାନେ ତ ମୂଳରୁ ହିଁ ତ ଆରମ୍ଭ କରିବା ନା। ଶୁଣ, ଏସି କରେଣ୍ଟ ଜାଣିବା ପୂର୍ବରୁ ଆଗେ ଜାଣିଥିବା ଦରକାର ଡିସି କରେଣ୍ଟ କ'ଣ। ଡିସି କ'ଣ ନା ଯେଉଁଟା ତମେ ପାଉଛ ଯେଉଁ କରେଣ୍ଟ ବ୍ୟାଟେରୀରୁ, ହେଲା। ଡିସି ଷ୍ଟାଣ୍ଡସ୍ ଫର୍ ଡାଇରେକ୍ଟ କରେଣ୍ଟ, ହେଲା। ଡାଇରେକ୍ଟ କରେଣ୍ଟ ମାନେ କ'ଣ ନା ଯେଉଁଟା ଗୋଟେ ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ କରେଣ୍ଟ, ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ କରେଣ୍ଟ। ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ କରେଣ୍ଟ ମାନେ କ'ଣ ନା ଟାଇମ୍ ବଢ଼ିବା ସାଙ୍ଗରେ ସାଙ୍ଗରେ କରେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇପାରେ କିନ୍ତୁ ତାର ଡିରେକ୍ସନ ଚେଞ୍ଜ ହେବନି କଦାପି। ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍, ଏଇପଟ ଆକ୍ସିସ୍ରେ ମୁଁ ନେଉଛି କରେଣ୍ଟ, ଏଇପଟ ନେଲି ଟାଇମ୍। ଯଦି ମୋର ଟାଇମ୍ ବଢି ବଢିକା ଯାଉଛି, ଧର କରେଣ୍ଟ ଏମିତି ରହିଲା, ଏଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ଡିସି କରେଣ୍ଟ। କାରଣ ଦେଖ କରେଣ୍ଟ ସବୁ ସମୟରେ ବି ପଜିଟିଭ ହିଁ ରହିଲା, ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଲା କି, ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେବାର ନାହିଁ। ଦେଖ କରେଣ୍ଟ ସବୁ ସମୟରେ କ'ଣ ଅଛି, ପଜିଟିଭ ହେଇକି ଅଛି। ତମେ କହିବ ନାହିଁ ସାର୍ ଏମିତି କାହିଁ ନେଲେ, ଆଉ ଗୋଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ନେବା, ଧର ମୁଁ ଏମିତି ନେବି। ଏଠି ଦେଖ ମେ ବି ତମର ଟାଇମ୍ ଅନୁସାରେ କରେଣ୍ଟଟା ଭ୍ୟାରି କରୁଛି କିନ୍ତୁ ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଉଛି କେଉଁଠି, ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଉନି ସବୁବେଳେ। ବି ଦେଖ ଟାଇମ୍ ବଢ଼ିଲେ ବି କରେଣ୍ଟର ସାଇନ୍ କେବେ ଚେଞ୍ଜ ହେଉଛି, କରେଣ୍ଟ ସବୁ ସମୟରେ କ'ଣ ପଜିଟିଭ ହିଁ ରହୁଛି। ପଜିଟିଭ ଆକ୍ସିସ୍ରେ ଅଛି ନା, କରେଣ୍ଟ ସବୁବେଳେ କ'ଣ ରହୁଛି, ପଜିଟିଭ ରହୁଛି। ଯଦି ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର କରିକି ନେବା, ଧର ମୁଁ ଏମିତି ନେଲି, ଦେଖ ସବୁ ସମୟରେ କରେଣ୍ଟ କ'ଣ ରହୁଛି, ପଜିଟିଭ ରହୁଛି। ଯେମିତିକା ତମେ ଗ୍ରାଫ ନେବା କଥା ନିଅ, ଭ୍ୟାରି ଯେମିତି ହେଉ, ଯଦି କରେଣ୍ଟର ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଉନଥିବ, ଏଠି ଦେଖ ସବୁ ସମୟରେ କ'ଣ ରହୁଛି, ପଜିଟିଭ ରହୁଛି, ହେଲା। ଯଦି କରେଣ୍ଟର ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ନ ହେଉଥିବ, ତାହେଲେ ସେଇ ପ୍ରକାର କରେଣ୍ଟକୁ ଆମେ କହିବା କ'ଣ, ଡିସି କରେଣ୍ଟ, ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ କରେଣ୍ଟ। ସବୁବେଳେ ଆଇଦର ପଜିଟିଭରେ ତ ପଜିଟିଭରେ ଥିବ, ଅଦରୱାଇଜ୍ ତମେ କହ ଯଦି ସାର୍ ନେଗେଟିଭରେ ପକାଇବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯଦି ନେଗେଟିଭରେ ପକାଇବ ତ ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ନେଗେଟିଭ ଥିବ, କେବେ ନେଗେଟିଭରୁ ପଜିଟିଭକୁ ଆସିବନି। ନହେଲେ ଯଦି ପଜିଟିଭରେ ଥିବ ତ ସବୁବେଳେ ପଜିଟିଭରେ ଥିବ, ନହେଲେ ଯଦି ତମେ ଏମିତି ନେବ, ଏଇଟା ଏସି ନା ଡିସି, ଡିସି, କାରଣ ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ନେଗେଟିଭରେ ଅଛି। ଆଇଦର ସବୁବେଳେ ପଜିଟିଭକୁ ପଜିଟିଭରେ ରହିବ, ନହେଲେ ନେଗେଟିଭରେ ନେଗେଟିଭରେ ରହିବ। ଯଦି ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ନ କଲା, ସେଇଟାକୁ ଆମେ କହିବା କ'ଣ, ଡିସି କରେଣ୍ଟ, ହେଲା। ଡିସି କରେଣ୍ଟ ଆମେ ବେସିକାଲି ପାଉଛେ କେଉଁଥିରୁ ନା ବ୍ୟାଟେରୀରୁ। ବ୍ୟାଟେରୀକୁ ଆମେ କେମିତି ସିମ୍ବଲାଇଜ୍ କରୁଛେ, ଏମିତି ଜାଣିଥିବ ପଜିଟିଭ ନେଗେଟିଭ, ଏଇଟା କ'ଣ ହେଉଥିଲେ ପ୍ଲସ୍, ଏଇଟା କ'ଣ ହେଉଥିଲେ ମାଇନସ୍, ତାହେଲେ କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେଇପାରିବା। ଡିସି କରେଣ୍ଟର ତମେ କରେଣ୍ଟର ସ୍ପେସିଫିକ୍ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେଇପାରିବ, କାହିଁକି, କାରଣ ତମେ ଜାଣିଛ ତା କରେକ୍ସନ୍ କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ ତ ଚେଞ୍ଜ ହେବାର ନାହିଁ। ଆଉ ଯଦି ପଜିଟିଭ ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ଅଛି, ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ପଜିଟିଭ ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ହିଁ ରହିବ, ଯଦି ନେଗେଟିଭ ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ଅଛି, ସବୁବେଳେ ନେଗେଟିଭ ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ରହିବ। ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ କ'ଣ କଲି, କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ଟା ଦେଇଦେଇ ପାରିଲି। କିନ୍ତୁ ଏସି କରେଣ୍ଟ କ'ଣ, ଏସି କରେଣ୍ଟ କ'ଣ ନା ଏସି ହେଲା ତମର ଅଲ୍ଟରନେଟିଂ କରେଣ୍ଟ, ଅଲ୍ଟରନେଟିଂ କରେଣ୍ଟ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା କ'ଣ ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ କି ନା, ଇଟ୍ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଇଟ୍ସ ଡିରେକ୍ସନ୍, ଇଟ୍ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଇଟ୍ସ ଡିରେକ୍ସନ୍। ଗୋଟେ ଡିରେକ୍ସନ୍ ବାଲା କରେଣ୍ଟ ଇଏ ନୁହେଁ, ଇଟ୍ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଇଟ୍ସ ଡିରେକ୍ସନ୍, ହେଲା। ପ୍ରତି ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ପରେ ଏ କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ କ'ଣ ହେଉଥିବ, ଚେଞ୍ଜ ହେଇକା ଚାଲିଥିବ। ଦେଖୁନ, ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍, ଏଇପଟ ନେଲି କରେଣ୍ଟ, ଏଇପଟ ନେଲି ଟାଇମ୍। ମନେକର ମୋ ପାଖରେ ଏମିତି ଅଛି, ଦେଖ ଫାର୍ଷ୍ଟ ହାଫ୍ ସାଇକେଲରେ ପଜିଟିଭ, ସେକେଣ୍ଡରେ ନେଗେଟିଭ, ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ପଜିଟିଭ, ସେକେଣ୍ଡରେ ନେଗେଟିଭ। ତା'ମାନେ ପ୍ରତି ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ଏ କ'ଣ କରୁଛି, କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଉଛି, ଏଠି ପଜିଟିଭ, ଏଠି ନେଗେଟିଭ, ଏଠି ପଜିଟିଭ, ଏଠି ନେଗେଟିଭ। ତାହେଲେ ଏଇଟାକୁ କୁହନ୍ତି ଆମର କ'ଣ, ଏସି କରେଣ୍ଟ। ଏମିତି ନିଅ ବା ତୁମ ଇଚ୍ଛା ଯେମିତି, ଧର ଏମିତି ନେଗେଟିଭ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିନିଅ, ଧର ଏଠି ନେଗେଟିଭ, ଏଠି ପଜିଟିଭ, ଏଠି ନେଗେଟିଭ, ଏଠି ପଜିଟିଭ। ପ୍ରତି ହାଫ୍ ସାଇକେଲରେ ଯଦି କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଉଥିବ, ତାହେଲେ ସେଟାକୁ ଆମେ କହିବା କ'ଣ, ଏସି କରେଣ୍ଟ। ଆକୁ କେମିତି ସିମ୍ବଲାଇଜ୍ କରାଯାଏ, ଏମିତି ଗୋଟେ ଚିହ୍ନ, ଏଇଟା ହେଲା ଏସି ସୋର୍ସ। ଏଠି କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ କୁଆଡ଼େ ଦେବି, ଦେଇପାରିବନି, କାହିଁକି, କେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେବି, ଏଇଟା ତ ସବୁବେଳେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇକା ଚାଲୁଥିବ। ଡିରେକ୍ସନ୍ ତ ପ୍ରତି ଟାଇମ୍ରେ ଇଏ କ'ଣ କରୁଥିବ, ଚେଞ୍ଜ ଚେଞ୍ଜ କରିକି ଚାଲୁଥିବ, କେତେବେଳେ ପଜିଟିଭ, କେତେବେଳେ ନେଗେଟିଭ, କେତେବେଳେ ପଜିଟିଭ, କେତେବେଳେ ନେଗେଟିଭ। ତାହେଲେ କେଉଁ ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେବି, ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେଇପାରିବି ନାହିଁ, ହେଲା। ଏଇଟା ହେଲା ଏସି ସୋର୍ସ। ବୁଝିପାରିଲ ପିଲାମାନେ ମୁଁ କ'ଣ କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି, ଡିସି ମାନେ ୟୁନି ଡିରେକ୍ସନାଲ, ହେଲା। ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ଚେଞ୍ଜ ହେଲେ ମଧ୍ୟ କରେଣ୍ଟର ଡିରେକ୍ସନ୍ରେ ଚେଞ୍ଜ ହେଉନଥିବ, ପଜିଟିଭ୍ ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ବି ସେଇ ପଜିଟିଭ, ହାଫ୍ ସାଇକେଲ ତ ସବୁବେଳେ ପଜିଟିଭ, ନେଗେଟିଭ ଆଡ଼କୁ କେବେ ଯାଉ ନଥିବ। ଧର ନହେଲେ ନେଗେଟିଭରେ ଥିଲେ ନେଗେଟିଭରେ ହିଁ ତ ରହୁଥିବ, ପଜିଟିଭ ଆଡ଼େ ଯାଉନଥିବ, ବୁଝିଲା। ଏଠି ଦେଖୁନା, ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ପଜିଟିଭ ରହିଲା, ନେଗେଟିଭ ଆଡ଼େ ଆସିଲା କି, ଆସିଲାନି, ତ ଏଇଟା ହେଲା ଡାଇରେକ୍ଟ କରେଣ୍ଟ। ଏଠି ଦେଖ ପଜିଟିଭ ନେଗେଟିଭ, ପଜିଟିଭ ନେଗେଟିଭ ଚେଞ୍ଜ ହେଇକା ଗଲା, ତ ଏଇଟା ହେଲା ତମର ଏସି କରେଣ୍ଟ ବା ଅଲ୍ଟରନେଟିଂ କରେଣ୍ଟ। ଆଇଡ଼ିଆ ଆସିଲା କ'ଣ ଡିସି କ'ଣ ଏସି, ଜାଣିଥିବ ତମେ ଏ ଜିନିଷ, ଆଉ ଥରେ ତଥାପି କହିଥିଲି। ଏବେ ଆମ ପାଠ ଉପରକୁ ଆସିବା, ଆଭରେଜ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ କ'ଣ କରେଣ୍ଟର, ହେଲା, ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଏକା ଥରକରେ ବୁଝ, ଥରକରେ ମନେ ରହିବ, ହେଲା। ଶୁଣ, ଆଭରେଜ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ କରେଣ୍ଟର କେମିତି ବାହାର କରିବା, ଆଭରେଜ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ, ଶୁଣ, ଆମର ଇନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟାନିୟସ୍ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, କ'ଣ ନା ଆମେ ଜାଣିଛେ ଆଇ ଇନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟାନିୟସ୍, ଇନ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଟାନିୟସ୍ ମାନେ ଜାଣିଛ ହଠାତ୍,
केते जानचे ना डी क्यू बाई डी टी ता माने कौन माने देखुल तो करेन गोटे फ्लाश ऑफ सेकेंड टाइम अनिल देख दुई सेकेंड रे करेन से तुम इंस्टेंटेनियस तीन सेकेंड रे करेन सेटाला कौन तुम इंस्टेंटेनियस करेन्ट बुझेगा देख शुण डीसी करेन्ट जदि थांता जदि डीसी करेन्ट थांता ताले इंस्टेंटेनियसटा काम रे लागि थांता कारण तार तो किसी बेसी किसी चेंज चेंज हबारे नहीं बुझेगा किंतु एसी करेन्ट रे आम इंस्टेंटेनियस वैल्यूटा कैलकुलेट करवाटा आम पई कष्टकर कथा कहीं कष्टकर कथा कारण प्रति इंस्टेंट रे आर वैल्यू माने सडनली सडनली चेंज हो जाउतबो हला तेणु आम यही सब केस रे कौन कैलकुलेट करिया चेष्टा करिवा ना आवरेज करेन्ट कौन आरएमएस करेन्ट कौन यही सब जिनस आम कौन करिवा कैलकुलेट करिवा अच्छा हो मत गोटे कथा कह जी आई इनस्टाटेनियस डिक्यू बै डी इनस्टाटेनियस मैंने बुझ लाने गोटे पर्टिकुला टाइम मुझे कहली तीन सेकेंड में मैंने एक्जाक्टली तीन सेकेंड में कैसे करेन्ट से इनस्टाटेनियस करेन्ट एक्जाक्टली फोर सेकेंड में कैसे करेन्ट से इनस्टाटेनियस करेन्ट मुझे कहबी इन टू सेकेंड मैंने दुई सेकेंड में कैसे मैंने दुई सेकेंड में मैंने बुझ पार्छ तो मैंने जीरो टू दुई सेकेंड भितर कैसे करेन्ट फ्लो है से गुड़ा सब है आवरेज करेन्ट दुई रु तीन सेकेंड में कैसे करेन्ट फ्लो है से गुड़ा है आवरेज करेन्ट पाँच रु दस सेकेंड में कैसे करेन्ट फ्लो है से गुड़ा है आवरेज करेन्ट मुझे कह एक्जाक्टली पांच सेकेंड में कैसे करेन्ट फ्लो है सहीटा है इनस्टाटेनियस करेन्ट बुझिपार कौन इनस्टाटेनियस कौन आवरेज अच्छा हो देखो तो आम आवरेज करेन्टर केमी बाहर करते फर्मुला ना क्यू बाई टी जान जो तुम आई इक्वल टू क्यू बाई टी लिखो यहाँ गोटे कौन आवरेज वैल्यू हेला ये डिक्यू बाई डी टी क्या लिखा है कहना पूरा गोटे स्मल इंटरवल ऑफ टाइम कि तुम अनैल सांगे सांगे पांच सेकेंड में एक्जाक्टली देख ल हेला सेती बेला करंटा केते मापी देलो सेटा हला तमर इंस्टेंटेनियस करंट एथे तो गोटा तमर टाइम गैप दरकार ना तेणु आई एवरेज को बेले बेले भी एमती लिखा जाए डेल्टा क्यू बाई डेल्टा टी माने चेंज इन चार्ज बाय चेंज इन टाइम सेटा हला तमर कोन एवरेज करंट ओके जोरी जीरो देखो डेल्टा क्यू माने कोन फाइनल चार्ज माइनस इनिशियल चार्ज ना नहीं जदि इनिशियल टा को मु जीरो नेबी ताले लिख परबी केते खाली क्यू टू और क्यू टू न लेके सिंपली लिखु जे डेल्टा क्यू टा केते क्यू मन कल इनिशियल चार्ज थिला जीरो किसी टाइम पर कैसे चार्ज फ्लो कला क्यू इनिशियल टाइम थिला जीरो किसी टाइम पर माने टी टाइम पर चार्ज फ्लो कला कैसे क्यू ताले मोर करंट कैसे आवरेज कैसे ना क्यू टू माइनस क्यू वन माने क्यू माइनस जीरो डिवाइडेड बाय टी माइनस जीरो ताले क्यू बाय टी बुझेगा किंतु एक्चुअली आई आवरेज रो फॉर्मूला हला एटा डेल्टा क्यू बाय डेल्टा टी आउ जेतो स्मॉल इंटरवल टाइम पे डेल्टा टी टा कैसे हो डी टी आउ डेल्टा क्यू टा कैसे हो डी क्यू सेटा हो तुम इंस्टेंटेनियस करंट पछिला पे इतनी मुंडे में कौनटा कहवाक चाहती मुझे हेला तेणु आई आवरेज है कौन डेल्टा क्यू बाई डेल्टा टी और सिंपली आम आई आवरेज कहींपर कौन ना क्यू बाई टी सरीगला देख यू पाठ एक्चुअली तुम स्टार्ट है आई आवरेज ताल के ना क्यू बाई टी मन रखुता सब भल आई आवरेज है के क्यू बाई टी शुण देख इनस्टाटेनियस यहाँ बाहर कर चेस्टा कर आई इनस्टाटेनियस मुझे कहली डी क्यू बाई डी टी ताल डी क्यूटा के डी क्यूटा के हरा होपटे गुणी दिव आई डी टी डी क्यू रु क्यू आनि कौन करी डेरिवेटिव मैंने डी क्यू रु क्यू आने चाहिए कौन अच्छे मो पाखे एकमात्र बाट अच्छे दुपट इंटिग्रेशन कर डी क्यू रिग्रेसन के क्यू इक्वल्स टू आई डी टी रिग्रेसन सर कथ सेमती टी टीटा को मुझे लिखिपर डी टी रिग्रेसन लिखिपर लिखिपर साधारण कथ क्यूटा है मोर कौन आई डी टी रिग्रेसन टीटा है मोर कौन डी टी रिग्रेसन यहाँ नहीं पकई दिवस आई आवरेज मोर के क्यू जगह के पकई देपर ना आई डी टी रिग्रेसन डिवाइडेड बाय डीटी इंटीग्रेशन एटा ही मोर आई एवरेज फॉर्मूला खाली आई एवरेज नुह पे जहाँ पचार थोड़ा ही फॉर्मूला जदि से फंक्शन ऑफ टाइम होती है मन कर एक्स है गोटे फंक्शन ऑफ टाइम मुझे पचारि एक्स एवरेज के कैलकुलेट कर फॉर्मूला कौन फॉर्मूला कौन फॉर्मूला कौन ना एक्स डीटी इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डीटी इंटीग्रेशन मुझे कहली वाई एवरेज फॉर्मूला कौन जो वाई फंक्शन ऑफ टाइम होती है वाई डीटी इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डीटी इंटीग्रेशन मुझे कहबी एना एम एवरेज इंटीग्रेशन के सॉरी एम आवरेज वैल्यू कैसे कह जदि एम टा फंक्शन ऑफ टाइम तो एम डी टी इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन लिमिट कौन ना जो टाइम रू जो टाइम भितर पचार काम सर जो टाइम रू जो टाइम भितर पचार बुझ लो तो ये फर्मुला से आउ गए मुझे तुमको नी ये धर भी आवरेज फर्मुला कौन ना भी डी टी इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन क्लियर जापर तो कमी आवरेज कैलकुलेट कराए देखा देख मन कर मोर दे आई इक्वल्स टू फोर टी प्लस थ्री देख आईटा टाइम अनुसार भारी करुच्छे आई इक्वल टू फोर टी बाय थ्री मैंने आई जे फंक्शन ऑफ टाइम फोर टी प्लस थ्री मैंने टाइम अनुसार भारी करुच्छे क्वेश्चन देखिए फाइंड इट्स आवरेज वैल्यू इन टू सेकेंड
मैंने दुई सेकंड भितर आर आवरेज वैल्यू कैसे जब एक्जाक्टली इन टू सेकंड देता तो टू पकई देता बाहर करते इनस्टाटेनियस वैल्यू बाहर देता बुझेगा। देख मोर कितना आवरेज वैल्यू पचार शुण आवरेज वैल्यू पचार मैंने कौन कहली आई आवरेज फॉर्मूला कौन ये टिके आगे कहली आई डी ट्रो इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डी ट्रो इंटीग्रेशन ये तो है फॉर्मूला आई डी ट्रो इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डी ट्रो इंटीग्रेशन। अच्छा कैसे सेकेंड इन टू सेकेंड मैंने जीरो टू टू सेकेंड भितर देनी कोड कोड मैंने तो इनिशियल स्टेट रू ना जीरो टू टू सेकेंड पकई दिव जीरो टू टू ये कैसे जीरो टू टू है आई जगह के पकड़ फोर्टी प्लस थ्री इंटू डी टी जीरो टू टू डिवाइडेड बाय डी टी रो इंटीग्रेशन लिमिट फ्रॉम जीरो टू टू है फोर्टी प्लस थ्री तेल यहाँ लिखिपर के इंटीग्रेशन तो तुम शिखीच मतलब धाड़ी धाड़ी कौन कर अच्छा कलिन करदे डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन के जीरो टू टू इंटीग्रेशन तो शिखीच बुझीपार ना फोरटा कन्स्टेंट बाहर पलि आसो टी रो इंटीग्रेशन के टी स्क्वायर बाय टू लिमिट जीरो टू टू प्लस थ्री डी टी रो इंटीग्रेशन के लिमिट जीरो टू टू डिवाइडेड बाय एटी लिमिट पकईद आगे अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट ताले फोर रहा एटी आगे अपर लिमिट पका टू रो स्क्वायर के फोर बाय टू माइनस लोअर लिमिट के जीरो प्लस थ्री अपर लिमिट के टू माइनस लोअर लिमिट के जीरो डिवाइडेड बाय टू ताले एटी देख फोर इंटू फोर बाय टू प्लस तीन दुने छ डिवाइडेड बाय दुई दुई कटिगले दुई दुई चार छः चौदह बै दुई के सात बुझिपाल के आंस सात आंपियर यहाँ करेन्ट मैंने आंपियर ही थी सात आंपियर है बुझिपाल तेल आर आवरेज वैल्यू के सात टू सेकेंड बुझिपाल एमती कर इंटीग्रेशन ही खाली तुमको करार अच्छे आ गोटे करके देखे हालवा टेक हाउ कर करेन्ट आई अच्छी फाइव टी स्क्वेर दे फाइंड आई आवरेज इन टू सेकेंड देदे छाड़ा आज जो नहीं शुण तुम प्रोसेस कौन आई आवरेज फर्मुला कौन ना इंटीग्रेशन ऑफ आई डी टी डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन लिमिट जहाँ दे टू सेकेंड मैंने जीरो टू टू जीरो टू टू आई जगह पका के फाइव टी स्क्वायर डी टी लिमिट जीरो टू टू डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन के टू टी जीरो टू टू डी टी इंटीग्रेशन टी ना ठीक अच्छे फाइव कन्स्टेंट बाहर करते कन्स्टेंट बाहर पलैसा टी स्क्वायर इंटीग्रेशन के टी क्यू बाय थ्री लिमिट के जीरो टू टू टी आगे पकई दिए लो अपर लिमिट टू माइनस लोअर लिमिट जीरो फाइव रहा टी जगह आगे पका अपर लिमिट के दुई दुन चार दुन एट एट बै थ्री माइनस जीरो डिवाइडेड बै टू ताते चालीस बै तीन डिवाइडेड बै दुई कटिज कोड़े ताले ट्वेंटी बै थ्री एम्पीयर बुझेगा यहाँ तुम आवरेज कर जहाँ भी दे थो इंटीग्रेशन शिखीच मैंने डरबार ना दिखाई आई आवरेज आखिटा को आगे बंद कर लिखि चलो आई डी ट्रो इंटीग्रेशन डिवाइडेड बै डी ट्रो इंटीग्रेशन जो लिमिट दे थो पकईदेव क्वेश्चन पचार आवरेज कहली आखि बंद करदेव लिखिद भि डी ट्रो इंटीग्रेशन डिवाइडेड बै डी ट्रो इंटीग्रेशन यहीटा को हिम यही मेथड को हिम फॉलो कर बुझेगा साइन कॉस पे भी तापे बाट बतई देवी कहते फटाफट बाहर छानिया हेनी कहीं बुझिपाल यही है तुम प्रोसेस आपको धर सब जहाँ क्वेश्चन आराम से हम बुझिपार ठीक अच्छे आम जेनराली जितेबाला करेन्टा तुम एसी करेन्ट है टाइम सहित भारी करमें तार जेनराल एक्सप्रेसन आम कमी नौ आई इक्वल टू आई जीरो सैन ओमेगा टी बस सेमिलरली वेलोसिटी एक्सप्रेशन को आम कम लिखुले भि नॉट साइन ओमेगा टी हाँ ना नहीं मत कह आई इक्वल आई नॉट साइन ओमेगा टी भि इक्वल टू भि नॉट साइन ओमेगा टी एम ग्राफ नेचर केमती ना सिनुसोइडल केमती सिनुसोइडल जहाँ तुम पढ़ी पार बुझेगा यही धर आरंभ है जीरो ये जो पहुँच अधा बाटे पहुँची यहाँ है टी बाई टू ये पहुँचे जो पूरा फुल सैकेल टी ए टोटालटा कहते कौन टाइम पीरियड ना टाइम पीरियड कौन टाइम टेकन टू कंप्लीट ए सैकेल पूरा कंप्लीट सैकेल करने जी टाइम ना से कहते टाइम पीरियड जीरो रु आरंभ होगा अधारे पहुँचला टी बाई टू आउ अधा पड़ेगा टी गोटे सैकेल कंप्लीट पुणी आरंभ होगा आउ अधारे पहुँचला पुणी कंप्लीट कला आउ गोटे सैकेल पुणी आसला कर गोटे सैकेल कर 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 सैकेल तो कर चल एकर करदे कि यू आरंभ होगा ये शेष यू आरंभ होगा यू शेष यू आरंभ होगा यू शेष आउ गए करा खुशी लगुच यू आरंभ कर ये शेष बुझेगा यूटा है कौन साइनसोइडल ग्राफ यहाँ तर करेन्टर नेल जोड़ी पचारा करेन्ट कौन ना आई नॉट साइन ओमेगा टी बा स्मॉल आई नहीं तो आई नॉट साइन ओमेगा टी अच्छा ये जो आई नॉट टा कौन कहते हैं एम्प्लीट्यूड एम्प्लीट्यूड किए एट होती बाट एति बाट है आई नॉट तेल एति बाट कौन हो ओब्वियसली माइनस आई नॉट यहीटा है एम्प्लीट्यूड यहीटा ही आई नॉट युटा ही आई नॉट आई नॉट आई नॉट आई नॉट जदि मुझे भि इक्वल टू भि नॉट साइन ओमेगा टी तार गोटे ग्राफ ड्र कर कमी टक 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 यहाँ है कौन तुम भि नॉट
ग्राफ नेचर कौन साइनसोइडल तुम कह सर एसी ना डीसी केमी जानवो मुझे तुम आखि खराब होगा देख प्रथम पॉजिटिव तापर नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव चलती मैंने कौन ओब्वियसली एसी बुझेला आ तार इक्वेशन गुड़ा केमती आई इक्वल आई नॉट साइन ओमेगा टी बी इक्वल भी नॉट साइन ओमेगा टी आ तुम जो परीक्षा दबो बा तुम जो सिलेबस रे अछि 99% होला ए साइनसोइडल ग्राफ बा साइनसोइडल इक्वेशन बुझेला तेणु तुम टेंशन नबारे ना बुझिपाल हाफ साइकिल मैंने कौन जीरो टू टी बाय टू जाए फुल साइकिल मैंने कौन जीरो टू कैपिटल टी जाए टीटा कौन कहते टाइम पीरियड टीटा कहते कौन टाइम पीरियड अच्छा टाइम पीरियड आंगुलर वेलोसिटी भितर गोटा रिलेशन अच्छे जानी थी टी इक्वल टू टू पाई बाय ओमेगा और ओमेगा इक्वल टू टू पाई बाय टी जहाँ कहीपर तुम खुशी टी इक्वल टू कौन टू पाई बाय ओमेगा यू जिन कहीदे जहाँ डाटा गुड़ा भविष्य दरकार पड़ो ए जिन तुम अलरेडी पढ़ की आस एसएचएम सिंपल हार्मोनिक मोशन में वेव ऑसिलेशन चैप्टर पढ़ी आस बुझिपाल तेणु एटा खाली संक्षेप में कहीदे जान टी इक्वल टू टू पाई बाय ओमेगा ओमेगा है कौन जान टू पाई बाय टी आ फ्रिक्वेन्सी है कौन वन बाय टी जान फ्रिक्वेन्सी डिफाइंड एज द रेसिप्रोकल ऑफ टाइम पीरियड बुझेगा बात टी पचरा ताले वन बाय एफ एटा तो सब शिखी बुझिपाल अच्छा हाउ देख मु कहार अर्थ कौन ना जो जो सिनुसोइडल इक्वेशन है आम टे आवरेज करंट बाहर करने चेस्टा कर आवरेज करंट बाहर कर कि आवरेज वोल्टेज कैलकुलेट कर जहाँ क्वेश्चन पड़ता है तुम किसी टेंशन नबार ना है आम टी आगे चेस्ट करवा कौन बाहर करा ना आवरेज करंट है मो पाखे इक्वेशन अच्छी आई इक्वल टू आई नॉट साइन ओमेगा टी क्वेश्चन पचारा बाबा मा मैंने गोटे काम कर आई आवरेज बाहर कर कापी ना गोटे फुल साइकिल बाहर करवा गोटे कंप्लीट फुल साइकिल ठीक अच्छे तुम काम है कौन आई आवरेज मैंने आखि बुझिकी लिखिदेव कौन आई डीटर इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डीटर इंटीग्रेशन जार मन रोचे घोषित आगे आई डीटर इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डीटर इंटीग्रेशन फुल साइकिल मैंने कौन जीरो टू टी जाए हे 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 ये कहते फुल साइकिल मैंने कौन एट आरंभ हम टक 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 आसिक टी जीरो आरंभ होता सरला कौटी टी तो जीरो टू टी जीरो टू टी जीरो टू टी है आई जगह पकईदे के आई जीरो सैन ओमेगा टी आई जीरो सैन ओमेगा टी इंटु डी टी लिमिट जीरो टू टी डिवाइडेड बाय डी टी इंटीग्रेशन जीरो टू टी देख आई जीरोटा कन्स्टांट पलब बाहर को ताल भितर कौन रहा जीरो टू टी साइन ओमेगा टी डी टी तले डी टी इंटीग्रेशन के टी लिमिट फ्रम जीरो टू टी है आई जीरो रहा साइन ओमेगा टी इंटीग्रेशन फर्मूला कौन कॉस ओमेगा टी पुणी ओमेगा टी कौन ओमेगा तो सीटा हरित इंटीग्रेशन तो शिखी ना साइन ओमेगा टी डीटर इंटीग्रेशन कौन कॉस ओमेगा टी पुणी ओमेगा टी आसो कि ओमेगा से डिवाइड करार अच्छी बुझेगा लिमिट के जीरो टू टी डिवाइडेड बाय ये आगे अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट तो टी माइनस जीरो ओके तो आई जीरो बै ओमेगाटा कन्स्टांट बाहर को नहीं आस भर है कस ओमेगा आगे टी जगह अपर लिमिट तो कतला कस ओमेगा टी माइनस कस ओमेगा टी जगह पुणी के लोअर लिमिट इंटू जीरो डिवाइडेड बाय टी माइनस जीरो के ताहले आई जीरो बाय ओमेगा एटी अच्छे टी रहीगला ताहले एटी रहीगला केते कॉस ओमेगा टी हला माइनस कॉस ओमेगा इंटू जीरो केते कॉस जीरो वन वीडियो ऑफ हो जाए तेणु जोटा कर देते कष्ट आउ थोड़े पुणी करा पड़ो देख मुझे कौन कहली आई जीरो रहा कॉस ओमेगा टी आगे अपर लिमिट पकेल टी जगह तो ओमेगा इंटू कैपिटल टी होगा तापर माइनस कॉस ओमेगा रहा भेरिएबल जगह अपर लिमिट लोअर लिमिट पकड़ रहा है तुम तो इंटीग्रेशन करुच टी जगह पकड़े के जीरो तो जीरो रहीगला तले टी माइनस जीरो के टी ओके ताले से आई आवरेजा बर्तमान मुझे पाइली के देख आई जीरो बै ओमेगा टीटा को ये गुण की लिखिदे ओमेगा टी तेल कौन रहा कॉस ओमेगा टी माइनस कॉस ओमेगा इंटू जीरो कॉस जीरो वैल्यू के आम पढ़ी टी फॉर्मूला कौन टू पाई बाय ओमेगा पुट कर दियो ताले आई आवरेज के ना आई जीरो बै ओमेगा टी जगह के पकेबे टू पाई बाय ओमेगा ताले कॉस ओमेगा टी जगह पुणी के पड़ो टू पाई बाय ओमेगा माइनस वन ताहले आई आवरेज इक्वल टू ओमेगा ओमेगा कटिगला आई जीरो बै टू पाए ओमेगा ओमेगा पुणी कटिगला कॉस टू पाई वैल्यू के कॉस 360 डिग्री से वन तो वन माइनस वन देख वन माइनस वन के जीरो टोटल कतला जीरो आम पाइले कौन ना आई आवरेजा के जीरो मन रख पाने सेमती जदि मुझे पचार था भि आवरेज भी होता था जीरो कहीं मोर भी इक्वल टू से भी जीरो साइन ओमेगा टी होता एका ही तो फॉर्मेट ना जदि पचार था पूरा कंप्लीट साइकिल मैंने फुल साइकिल के जीरो देख से आई आवरेज हो कि भी आवरेज हो जदि क्वेश्चन अच्छी कंप्लीट साइकिल मैंने पूरा फुल साइकिल मैंने जीरो टू टी लिमिटा ताहले से मानकर आवरेज वैल्यू केते हबो जीरो सब बेले पाए नहीं जदि फुल साइकिल पचार फुल साइकिल के जीरो बुझिपाल पिला
एबे देखिबा जदि हाफ साइकिल देथु ताहाले कोन हो करंट एक्सप्रेशन अछि आई इक्वल टू आई जीरो साइन ओमेगा टी पचार छि आई एवरेज कैलकुलेट करो किंतु हाफ साइकिल पे हाफ साइकिल पे माने 0 टू टी बाय 2 कहि थिना बेला माने एटा धरला मोर गोटा कंप्लीट वेव ताले ए टू आसी के ए जाय हला कंप्लीट तो ए टू जेतो एतिक जाय आसीबो सेटा त हाफ साइकिल हाफ साइकिल माने केते 0 टू टी बाय 2 पर्यंत देखो आई एवरेज रो फार्मूला हम बगैर कोन हम जानि छे आई डीटी रो इंटीग्रेशन डिवाइडेड बाय डीटी रो इंटीग्रेशन जेहेतु हाफ साइकिल को आउची लिमिट केते 0 टू टी बाय 2 लिमिट केते 0 टू टी बाय 2 गोटे काम करो आई जगह पकई दे वैल्यू आई रो वैल्यू केते आई जीरो साइन ओमेगा टी पुट करो आई जीरो साइन ओमेगा टी इंटू डीटी लिमिट 0 टू टी बाय 2 डिवाइडेड बाय डीटी लिमिट 0 टू टी बाय 2 हैला आई जीरो कन्स्टांट पलि आसला बाहर को साइन ओमेगा टी डीटी करू चेस्टेप जीरो टू टी बाय 2 डीटी डिवाइडेड बाय डीटी रो इंटीग्रेशन केते टी लिमिट 0 टू टी बाय 2 स्टाइल लिखिदे बाय डिविजन है जानवो तापर देख आई जीरो रहा साइन ओमेगा टी रो इंटीग्रेशन कौन कॉस ओमेगा टी रु पुणी आसिक ओमेगा हरा गला जानिछ तो इंटीग्रेशन ना बे जानिछ तो सब हैपर एटी जेहेतु टी बाहर जाए अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट पकई दूसरी अपर लिमिट कैसे टी बाय 2 माइनस लोअर लिमिट कैसे 0 चल आई जीरो बाय ओमेगा बाहर को पड़ा कॉस ओमेगा टी लिमिट 0 टू टी बाय 2 बुझल तले कैसे रहा टी बाय 2 माइनस 0 कैसे टी बाय 2 एवं गोटे काम कर देख आई जीरो टूटा उपरू पड़ा जा टू आई जीरो ओमेगा टी जान ना नहीं देख ओमेगा टी बाय 2 टूटा उपरू पड़ेगा ओमेगा टी रही खाली तेज़े भितर के कस ओमेगा आगे स्मॉल टी जगह के पकेबा कैपिटल टी बाय 2 माइनस कस ओमेगा लो लिमिट के 0 है तेल टू आई जीरो बै ओमेगा टी जगह के पकेबा 2 पाइबा ओमेगा आ पूर्व जहाँ करते पूरा सेम प्रोसेस कस ओमेगा बै 2 ये टूटा को ये लिखीदे टी जगह के पकेबा 2 पाइबा ओमेगा माइनस कस ओमेगा इंटू 0 के कस 0 कस 0 वैल्यू के 1 ताहले ओमेगा ओमेगा कटिगला 2 को 2 कटिगला ताल आई जीरो बाय पाए 2 2 कटिगला ओमेगा ओमेगा कटिगला ताल केते कॉस पाए माइनस 1 ताल आई जीरो बाय पाए कॉस पाए वैल्यू केते माइनस 1 तो माइनस 1 माइनस 1 ताल केते गला ता माइनस 2 आई जीरो बाय पाए हला एटा हला तमर कोन एवरेज करंट रो वैल्यू केते माइनस 2 आई जीरो बाय पाए जदी आई एवरेज रो मॉड नै जीवो ताल केते पाई जीवो 2 आई जीरो बाय पाए सेमती सिमिलरली जदि भि आवरेज रो मॉड पचरा गला कहा पई हाफ साइकिल पई ताले केते जीवो ना 2 भि 0 बाय पाए क्लियर हला कहा पई गोडा सो बार करा छी हाफ साइकिल पई माने लिमिट केते 0 टू 2 बाय 2 ताले कोन पाइली ना करंट जदि एक्सप्रेशन थिबो एमती आई इक्वल टू आई 0 sin ओमेगा टी बा भि थिबो भि 0 sin ओमेगा टी ताले फुल साइकिल पई आई एवरेज केते ना 0 भी एवरेज केते ना 0 हाफ साइकिल पे केते ना 2 आई 0 बाय पाए माइनस रे थिला मु मॉड नो छी हला तले ठीक केते परियो 2 भी 0 बाय पाए लाइक दिस ओके मन रे ला पिला माने एया हला तमर कोन पाठ देखो आई एवरेज टा को एते बडो लिखला कष्ट होची आकु शॉर्ट रे तमे लिख परियो एंती एटा भी से एवरेज को बुझियो बा आई रो बार कर देबो जे सी एपी एवरेज को बुझियो हला आई एवरेज को एमती लिख परिबा और एमती मथ लिखि परिबा आई थिंक तमरो पूरा टोटली ओवरऑल कांसेप्ट के क्लियर हो जाइतो काहा उपरे ना कौन एवरेज करंट हला एवरेज करंट रो वीडियो तुम भल से देखी कि मुंडरे गळि दियो नेक्स्ट वीडियो रे मु कहूची काहा उपरे ना आरएमएस उपरे वीडियो लंबा करूनी एथर कर हला बहुत पिला कहले जे वीडियो लंबा हो जाउची पूर्व लेक्चर उड़ा रे तो आकु शॉर्ट शॉर्ट करबा ओके okay?